अमर, अभी तो तेरा सब आदमी लोग खलास हैं। बिल्कुल अकेला रह गया रे तू, लेकिन फिक्र नहीं करने का। अब उन्हें ना तेरे साथ, अब उन तेरे साथ प्यार मोहब्बत का बातचीत करेगा है? बोल, कोई पिक्चर तो देखता है क्या? तेरा फेवरेट हीरो कौन है रे? चल याद कर उसको, याद कर। अरे बच गया रे साला। राम अरे फिर से बच गया रे। साला कमाल है। तेरा नाम अमर है ना? तू साला मर नहीं सकता है। चल जा, तेरे को तेरा नाम के वास्ते छोड़ दिया। चल जा, चल।